बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं जायके का सफ़र विद अमरीन सुहेल। जायके के सफ़र में आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही आसान और जल्द बनने वाली आलू कीमा की रेसिपी। इसको बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी और ये हम किस तरीके से बनाएंगे, हर ट्रिक्स एंड टिप्स मैं आपके साथ शेयर करूँगी। हम अपनी रेसिपी को बनाना करते हैं स्टार्ट। ये मैंने 1 कप लिया है ऑयल का। इसको हम डालेंगे एक बर्तन में और इसको गर्म होने के लिए रख देंगे। जब ये हल्का सा गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट 2 चम्मच भर के। अदरक लहसुन का पेस्ट जब हल्का सा गर्म हो जाएगा और इसमें से खुशबू आना स्टार्ट हो जाएगी, फिर हम इसके अंदर शामिल करेंगे प्याज। ये मैंने 4 बड़े साइज़ के लिए थे प्याज। इसको मैंने बारीक लच्छेदार काट कर अदरक लहसुन के पेस्ट में डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लें। चम्मच के साथ चम्मच चलाते रहें। जब ये इस तरह के हो जाएंगे तो इसके अंदर हम शामिल करेंगे 1 किलो कीमा। ये 1 किलो कीमा की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। कीमा 1 किलो है, लेकिन एक रेसिपी में मैं आपको 2 रेसिपीज़ बनाना सिखाऊंगी। एक तो हम बनाएंगे आलू कीमा की रेसिपी और दूसरी हम बनाएंगे वो क्या है ये मैं आपको बाद में बताऊंगी। उस रेसिपी को बनाने के लिए हमें सेम इसी तरह ही आलू कीमा की रेसिपी तो हम बना रहे हैं, लेकिन उसमें हमें सिर्फ खाली कीमा ही चाहिए। वो मैंने बनाना था, मैंने सोचा उसको भी मैं आज ही इसी आलू कीमा की रेसिपी के साथ बना लूँ। उसको हम बाद में बनाएंगे। इसमें हम जो सादे नॉर्मल घर में हम मसाले यूज़ करते हैं वो डालेंगे। स्पाइसेस अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें शामिल करें। ये मैंने हल्दी, सब्ज़ मिर्च, सुरख मिर्च और नमक 1 टेबल स्पून और हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें हल्दी का शामिल किया है। शामिल करने के बाद इसके अंदर मैंने 3 बड़े साइज़ के लिए हैं प्याज। इसको मैंने कट कर हम इसको इस तरह कीमे के अंदर ऐसे उल्टा कर रख लेंगे ताकि हम इसका छिलका बाद में रिमूव कर सकें। टमाटर रखने के बाद इसको हम 10 मिनट के लिए ढक्कन बंद करके रख देंगे, बिल्कुल हल्की आंच में। दस मिनट के बाद जब हमने इसका ढक्कन खोला था तो कुछ टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके थे। जो सॉफ्ट थे उसका मैंने छिलका रिमूव कर लिया था और जो अभी थोड़े सख्त थे उनका छिलका मैं बाद में रिमूव कर लूँगी। ये देखें कितनी आसानी से इसका छिलका रिमूव हो रहा है। आप चाहें तो आप इसकी जगह टमाटो प्यूरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारे टमाटरों के छिलके हमने इसके ऊपर से रिमूव कर लिए हैं। अभी तक मैंने इसमें पानी का एक कतरा भी शामिल नहीं किया। कीमा जो हमने लिया था वो बिल्कुल ड्राई था। धोकर मैंने अच्छी तरह उसको खुश्क करके रखा था और जो थोड़ा बहुत उसमें पानी था वो भी मैंने हाथों की मदद से निचोड़ कर फिर ये मैं कीमा बना रही हूँ ताकि इसमें स्मेल वगैरह ना जाए। वैसे भी अगर हम इस तरीके से कीमे को बनाएं तो इसकी स्मेल बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। अदरक लहसुन के पेस्ट में जब हम कीमा या गोश्त की भुनाई करते हैं ऑलरेडी इसकी स्मेल ख़त्म हो जाती है। आप भी सेम इसी तरह कीजिएगा। जब कीमे की भुनाई हो चुकी थी तो मैंने इसके अंदर एक बड़े साइज़ का जो ग्लास होता है नॉर्मल जो हम घर में यूज़ करते हैं, आप स्टील का ले लें चाहे शीशे का। ये बड़े साइज़ का ग्लास था। 1 ग्लास भर कर मैंने इसमें पानी का शामिल कर दिया है। शामिल करने के बाद मैं इसको 15 मिनट के लिए पकने के लिए रख दूँगी। ये हैं 15 मिनट के बाद इसमें से पानी तकरीबन आधा ड्राई हो चुका था। ये मैं आपको थोड़ी थोड़ी देर बाद दिखाऊंगी। ये थोड़ा सा इतना पानी हमारे पास आधा रह चुका था जितना आपको नज़र आ रहा है।
ये देखें 5 मिनट बाद फिर मैं आपको ये दिखा रही हूँ, तकरीबन पानी इसका ख़त्म हो चुका है। चम्मच चलाते रहें, देखें नीचे कीमा बिल्कुल नहीं लगा, क्योंकि ये मैं मीडियम टू हाई स्पीड पे इसको बना रही हूँ। अब हम इसमें शामिल करेंगे 1 प्याली जो हम घर की भलाई यूज़ करते हैं, जो दूध पे भलाई आती है, उसका इस्तेमाल ये मैंने आधी प्याली का किया है। आप बाज़ार वाली क्रीम का भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको डालने से कीमे का टेस्ट ज़बरदस्त आएगा, आप भी ज़रूर डालिएगा। ये देखिए सारा पानी ड्राई हो चुका है और कीमा अच्छी तरह भुन चुका है और इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आना स्टार्ट हो चुकी है। ये जो आपको नज़र आ रहा है ये पानी नहीं, ये इसके अंदर ऑयल है। जब ये इस कंडीशन में आ जाएगा तो इसके अंदर हम शामिल करेंगे 3 से 4 मोटी जो रेड कलर की मिर्च होती है वो, और हाफ़ टी स्पून हम इसके अंदर शामिल करेंगे दड़ा मिर्च, और हाफ़ टी स्पून हम इसमें शामिल करेंगे ब्लैक पेपर। ब्लैक पेपर जब भी आपने किसी भी चीज़ में डालनी हो तो आप जब वो चीज़ आधी तकरीबन पक जाए तब उसमें ब्लैक पेपर का इस्तेमाल कीजिएगा। इस तरह ना ही तो सालन का या और किसी चीज़ का कलर ख़राब होगा और इसका टेस्ट भी ज़बरदस्त होगा। चम्मच की मदद से अच्छी तरह इसको हिलाते रहें। ये थोड़ा सा साइड से हमारा लग चुका था, वैसे ही थोड़ा सा साइड पे, लेकिन मैं इसकी साइड को चेंज कर लेती हूँ क्योंकि थोड़ी सी चूल्हे की जो आंच थी वो थोड़ी साइड पे हो चुकी थी। चम्मच से इसको अच्छी तरह मिक्स करते जाएं। ये तकरीबन कीमा हमारा पक चुका है। अब मैं निकालूंगी इसमें से आधा किलो कीमा। आधा किलो कीमे से हम बनाएंगे आलू कीमा, और जो आधा मैं बचाऊंगी इसका हम क्या करेंगे, इसको मैं अपनी अगली रेसिपी में इस्तेमाल करूंगी इंशाल्लाह। बहुत ही जल्द वो दूसरी रेसिपी मैं आपके साथ इसी कीमे की शेयर करूंगी, आप उसको ज़रूर देखिएगा। अब ये मैंने 2 बड़े साइज़ के आलू लिए और इसको फिंगर स्लाइस में कट कर मैंने कीमे में शामिल कर दिए और आधा ग्लास मैंने डाल दिया इसके अंदर पानी का। पानी डालने के बाद इसको हम दम वाली आंच पे पकने के लिए रख देंगे तकरीबन 5 से 10 मिनट। ये है वो कीमा, इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे अगली रेसिपी के लिए। 10 मिनट बाद पानी हमारा ड्राई हो चुका था और कीमे ने इस तरह घी छोड़ दिया था। ये हमारा सालन बनकर रेडी हो चुका है। आलू कीमे का भुना हुआ मज़ेदार सा आलू कीमा हमारा पक कर रेडी हो चुका है। अब हम इसको डालेंगे एक सर्विंग डिश के अंदर। अगर आपको ये मेरी इजी सी आलू कीमा की रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी, और इसी रेसिपी को फॉलो करते हुए आप भी ये बनाइएगा। जब हमारा कीमा डन हो गया था तो इसके अंदर मैंने बारीक अदरक कट करके स्लाइस इसके वो रख दिए थे। ये कीमे के साथ अगर खाएंगे इसी तरह तो बहुत मज़ेदार लगेंगे। और ये लेमन का मैंने 1 लेमन लिया और इसके 4 पीस करके वो मैंने इसके ऊपर रख दिए। ऊपर से हमने थोड़ा सा लेमन निचोड़ दिया था। ये बहुत ही मज़ेदार बनकर रेडी हुआ था। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपकी भी मेरे से बेहतर बनकर रेडी होगी। ये है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इसकी फ़ाइनल लुक। देखें ये देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है और यकीन जाने ये खाने में उतना ही मज़ेदार बना था जितना ये देखने में खूबसूरत लग रहा है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा।
ये देखें, मैं आपको क्लोज़ करके दिखाऊंगी। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये कितना ज़बरदस्त भुना हुआ कीमा लग रहा है और कलर भी इतना इसका कितना खूबसूरत आया है। ये थी आज की हमारी रेसिपी। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और एक अच्छा सा फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।